बचने दी नैया उम्मीद, हाय मेरे बचने दी नैया उम्मीद। क्या बात है। दो पावर हाउसेस हमारे शो की, साइली और अरुणिता। यस आदि, मुझे लग रहा है गाना खड़े होकर एंजॉय किया, मैंने देखा पहले ही गाने से जो सुर लगे, जो आत्मा, जो रूहदारी, एक एक चीज वो परफॉर्मेंस में एक माहौल बनाने वाली जो बात होती है लेजेंडरी म्यूजिशियंस के साथ। एंड व्हाट एन इवनिंग, एंड व्हाट सिंगिंग, एंड ग्रेट हिस्टोरिक परफॉर्मेंसेस बाय आरजीजीटी। आई एम सो प्राउड।